एंड आप देख रहे हैं टेक्निकल सपोर्ट में। और ये एलजी का वॉशिंग मशीन है। इसमें प्रॉब्लम ये हो रहा है कि आवाज़ कर रहा है, चक्री अच्छी तरह से घूम नहीं रहा है लेफ्ट राइट। तो हम इसे ऑन करके चलाएंगे। ऑन किए हमने और टाइमिंग दे रहे हैं। इस तरह से आवाज़ कर रहा है, चक्री घूम नहीं रहा है, इस तरह से हो रहा है। दिखाते हैं ये पीछे का। देखिए ये हमारा जो गियर बॉक्स है वो, देखिए ये बैक कवर को अभी हम खोलेंगे, उसके बाद फिर ये गियर बॉक्स बाहर निकलेगा। इसमें स्क्रू लगा हुआ है, स्क्रू को खोल रहे हैं। और यहाँ का स्क्रू हमारा खोला हुआ है और इधर का भी स्क्रू हम खोल रहे हैं। एक स्क्रू खुल गया है, इधर से भी खोल रहे हैं। स्क्रू सड़ा हुआ है, इसे थोड़ा खोलने में टाइम लग रहा है। ये बाहर आएगा, उसके बाद ही हमारा गियर बॉक्स खुलेगा। ये वाला, ये इसको गियर बॉक्स बोलते हैं। देखिए हम लोग सारा स्क्रू खोल लिए हैं, ये बाहर भी आ गया है। अब बेल्ट को पहले खोल लेंगे इस तरह से। बेल्ट खुल गया है, देखिए ये चलेगा। खींचना है, इस तरह से खींच लेना है और स्क्रू को खोलेंगे। देखिए इसमें 6 स्क्रू लगा रहता है गियर बॉक्स है। गियर बॉक्स 6 स्क्रू को हम खोल रहे हैं। छोटा लट्टू स्क्रू ड्राइवर है, से ही खुलेगा ये, क्योंकि स्पेस कम रहता है। हमें लट्टू स्क्रू ड्राइवर से ही खोलना पड़ता है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये हिल रहा है। और हम इसका ऊपर का चक्री नहीं खोले थे, इसे हम खोलेंगे। ये वाला पल्सेटर को हम खोलेंगे। इस तरह से खोल लेना है और इसमें स्क्रू है। मैंने स्क्रू को खोल लिया है, ये देखिए ये स्क्रू बाहर आ गया है। हम पल्सेटर को इस तरह से पकड़ के ऊपर खींचेंगे। पल्सेटर बाहर आ गया, काफी खराब हो गया है। ये देखिए ये गियर बॉक्स का है। इसको नीचे ढकेलेंगे तो गियर बॉक्स नीचे गिर जाएगा। इस तरह से दबा देंगे, पुश कर देंगे तो जोर से पुश करके देखते हैं। देखिए नीचे चला गया। ये देखिए इसका वॉशर नीचे गिर गया है। ये देखिए ये हमारा गियर बॉक्स। अब मशीन को हम सुताएंगे और गियर बॉक्स को बाहर निकालेंगे। ये खुला हुआ है हमारा गियर बॉक्स, बाहर आ जाएगा। ये देखिए हम मशीन को सुता दिया है और इस तरह से वैसे करेंगे। और गियर बॉक्स देखिए दिख रहा है नीचे, इस तरह से आराम से बाहर निकाल लेना है। नहीं दिख रहा, काफी खराब। देखिए नया है, नया पल्सेटर है, नया गियर बॉक्स है। और ये हमारा पुराना वाला है, निकाल के रखेंगे। और ये हमारा मशीन है, इसमें लगाएंगे। ये नया गियर बॉक्स को अंदर डाल लिए। अब इसे एक घाट में फिट करेंगे। ये हमारा स्क्रू का बना हुआ, उसमें इसे अच्छी तरह से घाट में फंसाएंगे और उसके बाद स्क्रू को लगाएंगे। देखिए बैठ गया है। देखिए सारा स्क्रू हम लगा दिए इसमें अच्छी तरह से। देखिए इसको फिट करेंगे और ऊपर से पल्सेटर को लगाएंगे। बेल्ट को भी लगा दिया, नया बेल्ट है ये हमारा। अब इसमें हम चक्री लगाएंगे ऊपर। पहले इसको क्लीन कर लेंगे, उसके बाद चक्री लगाएंगे। देखिए ये नया चक्री है, इसको हम लगाएंगे। क्लीन कर लिया, ये नया चक्री है हमारा। इसमें कैप को खोलेंगे। देखिए हमने चक्री वगैरह सारा चीज लगा दिया है। अब इसे हम चलाएंगे, टाइमर को घुमाते हैं। ये देखिए, देखिए बहुत ही अच्छा चल रहा है। ये आवाज़ इसका एकदम स्मूथ हो गया है। और इसी तरह का आवाज़ नहीं है, पहले हमारा बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था।